सरकार के रिपोर्ट के मुताबिक बच्चों की मौत होने लगी है, जिसमें डेक्टोमेथाजोन हाइड्रोब्रोमाइड। ये टॉपिक हर गार्डियन और पेरेंट को सुनना चाहिए। क्यों हुआ? रिसेंट रिपोर्ट से पता चला है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान में कुछ बच्चे सिरप लेने के बाद बीमार पड़े और कुछ की मौत हुई है। सिर्फ जिस पर शक हो रहा है वो डेक्सोमेथाजोन हाइड्रोब्रोमाइड वाला ही है।